अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी तो मेरे दोस्तों, आज मैं आपको बलिनो सुजुकी बलिनो 1.3 उसके क्रैंक सेंसर के कनेक्शन बताऊंगा। दो तरह वाला क्रैंक सेंसर होता है, ठीक है। और वो इस टाइप का होता है। ठीक है जी, 1 नंबर और 2 नंबर। इसके अंदर ECM के अंदर जो क्रैंक सेंसर की CAS और CR+ CR माइनस तकरीबन इस तरह की 22 पिन में अप साइड 1 नंबर जो है वो CAS, ठीक है, और अप साइड 2 नंबर CR+ और डाउन साइड 2 नंबर CR- है, ठीक है। क्रैंक सेंसर डायग्राम इस टाइप की होती है, लेकिन पाकिस्तान संबल्ड में जो पाकिस्तान संबल्ड गाड़ी है उसमें क्रैंक सेंसर जो 1 नंबर वायर है वो अप साइड 1 नंबर, ठीक है, और जो 2 नंबर वायर है क्रैंक सेंसर की वो डाउन साइड 1 नंबर है जी, ठीक है। और अगर आप टेस्टर से चेक करेंगे तो जो डाउन साइड क्रैंक सेंसर का जो ग्रिप है उसके डाउन साइड 2 नंबर पे माइनस आ रहा होता है, माइनस, और ये कंप्यूटर से आ रहा होता है, ECM से। हाँ जी, ECM से आ रहा होता है, ठीक है। दोनों तारें 1 नंबर जो वायर है वो 22 पिन में अप साइड 1 नंबर है जी, क्रैंक सेंसर के 1 नंबर, और डाउन साइड 1 नंबर जो है वो क्रैंक सेंसर की 2 नंबर वायर है, सुजुकी बलिनो में 1.3 में पाकिस्तान समड़ में उसके कनेक्शन है जी। क्रैंक सेंसर 1 नंबर, क्रैंक सेंसर 1 नंबर, 22 पिन में अप साइड 1 नंबर, ठीक है। इसी तरह क्रैंक सेंसर नंबर 2 तार 22 पिन में डाउन साइड 1 नंबर, ठीक है। और जापान संबल्ड में और होती है, जापान संबल्ड के कनेक्शन में मैं आपको बता देता हूँ आसानी के लिए। इसी तरह क्रैंक सेंसर तो तकरीबन सेम टू सेम ही होता है जी। जो जापान संबल्ड गाड़ी होती है, सॉरी कंप्यूटर ECU, उसमें क्रैंक सेंसर जो है उसकी 22 पिन में अप साइड 2 नंबर वायर क्रैंक सेंसर के 1 नंबर पे लगेगी, और इसी तरह 22 पिन डाउन साइड 2 नंबर वायर जो है वो क्रैंक सेंसर में 2 नंबर पे लगेगी, इस तरह, ठीक है जी। और इसमें माइनस R होता है, ठीक है जी। उम्मीद है आपको बहुत अच्छी तरह समझ आया होगा, बहुत शुक्रिया। क्रैंक 1 नंबर, एक नंबर वायर लगी है जी 22 पिन में अप साइड 2 नंबर पे, ठीक है जी। और 2 नंबर वायर है डाउन साइड 2 नंबर, ये जापानी के कनेक्शन है, ठीक है। ये आगे आके जनरेटर के पास से वायर निकल रही है, ये क्रैंक सेंसर है। जब आप जापानी वायरिंग यानी पाकिस्तानी वायरिंग से जब जापानी वायरिंग आप जापानी वायरिंग को कन्वर्ट कर रहे हैं जब पाकिस्तानी वायरिंग में,
तो केम और क्रेन के कनेक्शन चेंज होते हैं। ये 22 पिन ग्रिप है जी। क्रैंक एक नंबर, एक नंबर वायर लगी है जी 22 पिन में, अप साइड 2 नंबर पे, ठीक है जी। और 2 नंबर वायर है डाउन साइड 2 नंबर। ये जापानी के कनेक्शन है, ठीक है। ये जापान संभल के कनेक्शन हो गया। पाकिस्तान संभल में ये केम की वायर निकाल ली और ये क्रैंक की दोनों वायर निकाल ली। इधर आगे करो, ये दो नंबर में है जी अप और डाउन क्रैंक सेंसर। ये तार निकाल ली और ये वायर निकाल ली। पाकिस्तान संभल में जो क्रैंक सेंसर है उसके कनेक्शन है जी क्रैंक सेंसर एक नंबर, क्रैंक सेंसर एक नंबर, 22 पिन में अप साइड एक नंबर, ठीक है। इसी तरह क्रैंक सेंसर नंबर 2 तार 22 पिन में डाउन साइड एक नंबर, ठीक है।